सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों सीएपीएफ में बीएसएफ, सीआरपीएफ, सीएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी और असम राइफल्स में दोस्तों यहां पर एचसीएम की भर्ती आई है। काफी अभ्यर्थी इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं। जो बीएसएफ इस भर्ती का नोडल फोर्स बनाया गया है, मतलब बीएसएफ के देखरेख में ये पूरी भर्ती प्रक्रिया संपन्न कराई जाएगी। जो पोस्ट है 1526। अब काफी स्टूडेंट जिनका कमेंट है कि टाइपिंग टेस्ट के बारे में हमें कुछ जानकारी दीजिए, तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आप लोगों को टाइपिंग टेस्ट से संबंधित जानकारी देने वाले हैं कि किस सॉफ्टवेयर पर आपका टाइपिंग होगा, कौन सा फॉन्ट में आपका टाइपिंग होगा, हिंदी या इंग्लिश में, मोबाइल से। दोस्तों आप यदि मान के चलिए टाइपिंग सीख रहे हैं, आप कंप्यूटर वाले के पास जाते हैं टाइपिंग सीखने के लिए। हर अभ्यर्थी के पास तो कंप्यूटर लैपटॉप नहीं है, तो अपने मोबाइल फोन से मात्र आप 500 रुपए से कम, समझ लीजिए मात्र 500 रुपए आपको खर्च करना होगा, 500 से भी कम, और आप घर पे भी अपने मोबाइल फोन पे टाइपिंग सीख सकते हैं, जहां पर आपको आपका एक्यूरेसी, आपका स्पीड, सारी चीजें बताएगी, जिसे दोस्तों आप तैयारी करके अपनी तैयारी को और मजबूत कर सकते हैं। तो दोस्तों आइए इस वीडियो में हम जानते हैं एक एक चीज करके। तो चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों इस चैनल पर हम लोग मैथ, रीजनिंग और हिंदी का क्लास शुरू करने वाले, साथ में कंप्यूटर का भी क्लास इस चैनल पर हम लोग शुरू करने वाले हैं। जो अभी हमारे टीचर्स तैयार हो रहे हैं, बहुत जल्द हम आप लोगों के लिए क्लास लेकर आएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट के बारे में कुछ जानकारी समझ लीजिए। और दोस्तों इस वीडियो में बैक स्पेस ये भी जानेंगे कि दोस्तों आप लोगों का जो टाइपिंग टेस्ट होगा, क्या उसमें बैक स्पेस काम करेगा या नहीं करेगा, कितनी गलती माफ होगी, क्या क्या होगा, सारी चीजें। दोस्तों क्या जब आप लोग टाइपिंग में जाइएगा तो क्या आपका कंप्यूटर पे ही देखकर टाइपिंग करना पड़ेगा या आपको पेज मिलेगा, ये भी दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को बता दें कि भाई यहाँ पर जितने भी अभ्यर्थी इस वीडियो को देख रहे हैं, हमें लग रहा है कि सब फिजिकल क्वालिफाई कर लेंगे, एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे, लेकिन इतना चीज याद रखिए दोस्तों, सबसे ज्यादा अभ्यर्थी यदि छटता है तो वह छटता है कहां पर, स्किल टेस्ट में, समझ गए। तो इसीलिए एग्जाम के साथ साथ स्किल टेस्ट पर भी फोकस कीजिए। अब यहां पर देखिए दोस्तों स्किल टेस्ट, शॉर्ट हैंड टेस्ट फॉर एएसआई स्टेनो, या इसके बाद यहां पर टाइपिंग स्पीड टेस्ट फॉर हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल। ओनली दोज कैंडिडेट हु क्वालिफाइड CBT shall be called for next stage recruitment, skill test, document verification of medical examination। तो देख लीजिए दोस्तों स्किल टेस्ट के लिए कितने अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा, ये भी आप लोग यहाँ पर देख लीजिए। स्किल टेस्ट के लिए यहाँ पर बोला गया है कि एचसीएम में 10 गुना, तो समझ लीजिए 1200 कुछ ऐसे ही 74 पोस्ट है हेड कांस्टेबल का, जिसमें 10 का आप कर दीजिए कैलकुलेटर, 12,740 अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा एग्जाम के बाद टाइपिंग टेस्ट में, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, समझ गए। तो यहां पर देख लीजिए आप लोग टाइपिंग में, तो दोस्तों कंप्यूटर इंग्लिश टाइपिंग विथ मिनिमम स्पीड 35 वर्ड मिनट, 35 वर्ड पर मिनट ऑन कंप्यूटर। हिंदी टाइपिंग में 30 वर्ड पर मिनट ऑन कंप्यूटर, 35 वर्ड पर मिनट फॉर इंग्लिश एंड 30 वर्ड पर मिनट हिंदी, क्रॉसपेंडिंग टू 10,500 kdph इन इंग्लिश, 9,000 kdph इन हिंदी विथ एवरेज ऑफ 5 की डिफरेंशन फॉर ईच वर्ड ऑन कंप्यूटर। दोस्तों आप लोगों का जो टाइपिंग टेस्ट होगा वह 10 मिनट का होगा, मात्र 10 मिनट का, और इसी 10 मिनट में 12,000 बच्चों को यदि बुलाया जाएगा तो समझ लीजिए इसमें से 10,000 बच्चे रिजेक्ट हो जाएंगे इसी 10 मिनट में, क्योंकि टाइपिंग पे बहुत ज्यादा बच्चे रिजेक्ट होते हैं। इसके बाद यहां पर आइए टाइपिंग, तो देख लीजिए दोस्तों यहां पर कुछ इंपोर्टेंट जानकारी। स्किल टेस्ट टाइपिंग विल बी कंडक्ट ओनली ऑन कंप्यूटर्स एंड कीबोर्ड्स ऑन द पर्पज विल बी प्रोवाइड द रिक्रूटमेंट सेंटर। दोस्तों आप लोगों को टाइपिंग में कंप्यूटर, कीबोर्ड, माउस, ये जितने भी चीज है ये सब आपको जो है उपलब्ध वहीं पर कराया जाएगा। साथ में दोस्तों आप लोगों को बता दें यहाँ पर कि दोस्तों आप लोगों का जो टाइपिंग टेस्ट होगा आपको एक पेज दिया जाएगा, उस पेज पे लिखा रहेगा और उस पेज को देखकर आपको टाइपिंग करना है, समझ गए दोस्तों, उस पेज को देखकर आपको टाइपिंग करना है। साथ में दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कि भाई आपको इसमें जो है नंबर रहेगा, इतना नंबर आपको इतना टाइम में लाना है, लेकिन ये नंबर आपके फाइनल मार्क्स से नहीं जुड़ेगा,
समझ गए। इसके बाद स्किल टेस्ट इन हिंदी शैल बी कंडक्ट ओनली मंगल फॉन्ट, समझ गए दोस्तों, मंगल फॉन्ट, हिंदी का जो टाइपिंग होगा वह मंगल फॉन्ट में होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट का सवाल होगा कि यार हमें तो इंग्लिश आता है हिंदी आता नहीं, तो दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं है। जब आप फिजिकल पास कर लीजिएगा, एग्जाम पास कर लीजिएगा, समझ गए, जब आप टाइपिंग टेस्ट में जाइएगा तो यदि आपसे पूछा जाएगा कि आपको हिंदी में करना है या इंग्लिश में, यदि आप हिंदी में कीजिएगा तो आप हिंदी में, इंग्लिश में कीजिएगा तो इंग्लिश में, आपकी मर्जी है, समझ गए। ऐसा नहीं कि आपको इंग्लिश में ही करना पड़ेगा या आपको हिंदी में ही करना पड़ेगा, आपका जो मन है हिंदी में करने का टाइपिंग तो हिंदी में कीजिए, इंग्लिश में करने का मन है तो इंग्लिश में कीजिए, लेकिन हिंदी वालों के लिए मंगल फॉन्ट का इस्तेमाल किया जाएगा टाइपिंग करते समय। टाइपिंग में आपको एक पेज दिया जाएगा, उस पेज को 10 मिनट के अंदर आपको टाइपिंग करना है। इसके बाद यहां पर देखिए ये जो नोटिस अभी आई है उस नोटिस में आप लोग 16.1.4 में जाके देखिएगा, समझ गए, 16.1.4 में दोस्तों आप लोग जाकर अपने नोटिस में देखिएगा कि टाइपिंग के बारे में बताया गया कि प्रत्येक त्रुटि, वर्तनी की गलती, शब्द विराम चिन्ह का छूटना, दोहराए गए शब्द का परीक्षण, वास्तविक गद्यांश से भिन्न शब्द, गद्यांश में शब्द का ना होना, शब्दों का मिश्रण आदि को गलती रूप में गिना जाएगा। दोस्तों आपको जो गद्यांश दिया जाएगा उस गद्यांश में जैसे यहाँ पर राम लिखा हुआ है, यदि आप RAAM लिख देते हैं तो इस बीच में जो ये आप क्या कहते हैं एक शब्द घुसाए, या आप कोमा है, कोमा मतलब कि त्रुटि या कुछ भी मतलब पूर्ण विराम या कुछ भी विराम का चिन्ह लगाए, कुछ भी जो आपको गद्यांश में लिखा है उससे यदि आप अलग उसमें टाइपिंग किए तो उसको गलती के रूप में माना जाएगा, या जो शब्द उसमें नहीं है, समझ गए। उम्मीदवार द्वारा वास्तव में टाइपिंग किए गए गद्यांश में 5% शब्दों के बराबर की गलतियां स्वीकार होगी, समझ गए दोस्तों। यहां पर बताया गया है कि आपको जो गद्यांश दिया जाएगा उसमें से केवल 5% गलती मतलब मान्य होगा, 5% गलती यहां पर स्वीकार होगा, समझ गए। और इसके बाद ये 5% से अधिक के प्रत्येक गलती के लिए वास्तविक टाइपिंग गति का आकलन करने के लिए उम्मीदवार द्वारा टाइप किए गए कुल शब्दों में से 10 शब्द काटे जाएंगे केवल HC मिनिस्ट्रियल में, समझ गए दोस्तों, यहां पर बता दिया गया है। साथ में गलतियों से अधिक जो कि 10 मिनट में 800 शब्दों का 5% है, समझ गए दोस्तों, यहां पर बता गलतियों से अधिक जो कि 10 मिनट में 800 शब्दों का 5% है, मतलब 80 शब्द प्रति मिनट की दर से उम्मीदवार को अनुत्तीर्ण घोषित कर दिया जाएगा, समझ गए, ASI स्टेनो कॉम्बैट स्टेनो के लिए, समझ गए। जैसा कि ऊपर बताया गया है उनका कौशल प्रशिक्षण यानी स्टेनोग्राफर शॉर्ट हैंड टेस्ट में प्रशिक्षण किया जाएगा केवल ASI स्टेनो कॉम्बैट, समझ गए दोस्तों। तो ये जो है ये ASI स्टेनो के लिए, और हेड कांस्टेबल वाले समझ गए, हेड कांस्टेबल वाले यहां पर समझ गए गद्यांश में 5% से अधिक गलती मान्य नहीं होगा, समझ गए, तो गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। लेकिन दोस्तों यदि आप लोग नए अभ्यर्थी हैं, टाइपिंग कर रहे हैं, तो दोस्तों एक चीज का आप लोग ध्यान रखिएगा, यदि आप लोग टाइपिंग कर रहे हैं तो दोस्तों टाइपिंग आप लोग सीखना शुरू कर दीजिए, समझ गए, जिसमें अप्लाई किए हैं टाइपिंग किसी अच्छे शिक्षक से, अच्छे संस्थान वालों से आप टाइपिंग जाकर सीखना शुरू कर दीजिए। और टाइपिंग पर डेली आपको 4 से 5 घंटा मेहनत करना पड़ेगा टाइपिंग पर और एग्जाम पे, समझ गए, 4 से 5 घंटे यदि आप अभी मेहनत करते हैं, यदि आप टाइपिंग सीखना शुरुआत किए हैं तब जाकर भाई आप टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर सकते हैं, और जो स्टूडेंट शुरू से कर रहे हैं उनके लिए तो कोई बात नहीं। इसके बाद यदि आप अपने मोबाइल फोन से टाइपिंग करना चाहते हैं तो दोस्तों आप बाजार जाइए, बाजार में आपको जो मोबाइल फोन के दुकानदार है उनको बोलिए कि हमें एक OTG चाहिए, क्या चाहिए, OTG, समझ गए, आपको एक वायर देगा, समझ गए, एक वायर देगा। इसके बाद दोस्तों आप एक कीबोर्ड खरीद लीजिए, आप एक कीबोर्ड खरीद लीजिए और कीबोर्ड को उस OTG से कनेक्ट कर दीजिए, और उस OTG को अपने मोबाइल फोन से कनेक्ट कर दीजिए। अपने मोबाइल फोन के सेटिंग में जाइए और वहां पर सर्च कीजिए OTG और उस OTG को ऑन कर दीजिए, समझ गए। अब आपका मोबाइल फोन और आपका जो कीबोर्ड है वो कनेक्ट हो गया। अब दोस्तों आप लोगों को जब आप गूगल में जाइएगा तो जैसे देखिए अभी हम गूगल में जाएंगे और गूगल पे आपको बहुत सारे टाइपिंग टेस्ट का सॉफ्टवेयर मतलब ऑनलाइन टाइपिंग, जैसे देखिए यहां पर हम जाएंगे, लिखेंगे ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट,
देखिए ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट या ऑनलाइन प्रैक्टिस, देखिए यहाँ पर एक typingtest.com है और एक typing.com है। देखिए आपको समझ गए, यहाँ पर जैसे टाइपिंग टेस्ट पे क्लिक कीजिएगा या टाइपिंग पे क्लिक कीजिएगा तो आपको यहाँ पर देखिए जैसे कि अभी बैक आएंगे और यहाँ पर देखिए यहाँ पर जैसे टाइपिंग स्पीड, देखिए typing.com पे जैसे क्लिक कीजिएगा दोस्तों, आप लोग अपने मोबाइल फोन में चले जाइएगा और सर्च मारिएगा, देखिए ये आ गया, यहाँ पर कंटिन्यू कीजिएगा। ये भाई बहुत अच्छा है, समझ गए। और यहाँ पर देखिए इंटर, यहाँ पर जो है आपको अपने कीबोर्ड जो है कनेक्ट करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ से देख लीजिए, आप यहाँ से स्टार्ट अपने कीबोर्ड में आप जो भी टाइपिंग कीजिएगा, जो भी टाइप कीजिएगा, यहाँ पर आपको ये बताते चलेगा। और दोस्तों यहाँ पर देखिए टाइम है, यहाँ पर देखिए ये टाइम भी चलता रहेगा, सब कुछ यहाँ पर दोस्तों आपको चलता रहेगा। और ये जब आप टाइपिंग कंप्लीट कर लीजिएगा तो आपको बता देगा कि आपने कितना एक्यूरेसी, आपका कितना स्पीड है। दोस्तों आप स्पीड पे तो फोकस कीजिए ही कीजिए, लेकिन दोस्तों टाइपिंग में एक्यूरेसी पर पूरा फोकस कीजिए, आपका एक्यूरेसी सही होना चाहिए। रही दोस्तों बातों कि इंग्लिश में कौन सा फॉन्ट इस्तेमाल किया जाएगा, दोस्तों आप लोगों को बता दें सॉफ्टवेयर जो है वह CAPF में जो BSF द्वारा है, BSF द्वारा ही सॉफ्टवेयर आपको दिया जाएगा, समझ गए। इधर का कोई सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा, इधर का कोई सॉफ्टवेयर नहीं रहेगा, BSF द्वारा ही आपको सॉफ्टवेयर दिया जाएगा, उसी पे आपको टाइपिंग करना है। दोस्तों यदि आप लोग मोबाइल फोन पे टाइपिंग करना चाहते हैं तो typing.com अपने मोबाइल फोन में सर्च मारिए, typing.com, यहाँ से आके कीबोर्ड OTG द्वारा कनेक्ट कीजिए और डेली प्रैक्टिस में लग जाइए। तो दोस्तों टाइपिंग बहुत संभल कर करना है, क्योंकि टाइपिंग में बहुत सारी गलती, मतलब कि सावधान तरीके से जो बच्चे सीखेंगे उन्हीं का। दोस्तों तैयारी में लगे रहिए, चैनल पे सब्सक्राइब कर दी। वंदे मातरम।